बसमिल्लाम असला सज्जनों मित्रों मैं हूं अरशद यासिन और आप देख रहे हैं रेडार सज्जनों मित्रों सियासत और मीशत बंद गली में दाखिल हो गई है कैसे सदर ममलिकत से इसहाकडार की तीसरी मुलाकात हुई है अब यह तीसरी मुलाकात क्या मौतल की बहाली है जिसमें पैगाम का तबादला भी हुआ है मीटिंग में हुआ क्या है वो मैं आपके सामने रखता हूँ और सियासत और मैशियत का बंद गली में दाखिल होना और इसका हल भी आपके सामने रखता हूँ हो क्या रहा है ऐशाक डार किसका पैगाम किसके लिए लाए सदर को क्या पैगाम दिया गया और इससे साथ, साथ जुड़ोते मित्रों आसफ जरदारी ने भी चौधरी शुजात हुसैन को एक नए सेटअप की तजवीज़ दी है <laughs> ये नया सेटअप कहाँ का और क्या है मरकज़ का है या पंजाब का है इस पर भी हम बात करते हैं कि ये नया सेटअप है क्या और इसके साथ साथ सजन होते नवाज शरीफ की वतन वापसी के हवाले से भी काम खत्मी मराहल में है अब आप सोच रहे होंगे ख़त्मी मराहल क्यों आप कहते हैं कि नवाज शरीफ किसी भी वक्त पाकिस्तान वापस आ सकते हैं कैसे और किसका इंतज़ार है किस इशारे का मंतज़र है नवाज शरीफ ये सारी बातें आज मैं अपने व्लॉग में आपके सामने रखता हूँ सजनों तो मित्रों चौधरी शुजात हुसैन से आसफ़ जरदारी ने मुलाकात की है और उसमें उन्होंने जिस तरह हम अपने पहले विलाग में ये कहते आए हैं कि अब इसम्बलियाँ तहलील करने के इमरान के ऐलान के बाद अब पी डी एम के जो हैं वो हवाइयाँ उड़ी हुई हैं हाथ में कुछ नहीं है सवाए बर के मारने और दावा करने के और सिर्फ शुजात कार्ड खेल के ही कुछ कर सकते हैं तो आखिरकार फिर शुजात की मदद लेने आसफ़ जरदारी पहुँचे और उन्होंने एक नए सेटअप की तजवीज़ रख दी जिसमें जो शिजात ने वज़ तौर पर कहा कि चौधरी परवेज़ अला के साथ सियासी मामलत में हमारा आज कल तबादला नहीं होता मुल्की सियासत के हवाले से बातचीत चलती रहती है भाई हमारा लेकिन नए सेटअप के हवाले से जो आसफ़ ज़रदारी ने तजवीज़ दी है उस पे सजनो तो मित्रों मेरा रिडार ये कहता है कि अब पीडीएम की हकूमत जो है उनकी शदीद ख्वाहिश है कि किसी ना किसी तरह परवेज इलाही की और शहबाज शरीफ की एक मुलाकात हो जाए और आसफ सरतारी और चौधरी शुजात इस मामले में अहम किरदार अदा करने जा रहे हैं लेकिन काफ लीग के कबाज जुम्मेदारान जिनसे मेरी बात हुई उन्होंने इसकी तस्दीक की और यह भी कहा कि परवेज लाही को इस मुलाकात के बारे में बताया गया लेकिन परवेज लाही ने साफ साफ इनकार कर दिया है अब नया सेटअप क्या था क्या चाहते हैं जदारी साहब कहते हैं कि नया सेटअप था कि इमरान असम्बली तहलील करना चाहता है। परवेज असम्बली तहलील करने में रुकावट है पीडीएम उनका हर मौके पर हर तरह का साथ देने को तैयार है और चीफ मिनिस्टर मानने का तो हम पहले ही कह चुके हैं इसके अलावा आने वाले इंतबात के बाद भी वज़ी अला लाही ही हो सकते हैं नया सेटअप इस नए सेटअप के हवाले से सजनों तो मित्रों ये बात भी जो गर्दिश कर रही है कि इमरान ख़ान और शहबाज शरीफ की मुलाकात की भी तैयारियां हैं ये मैंने आपको पाँच सात दिन पहले कहा था लेकिन इमरान खान ये मुलाकात करने से गुरेजा हैं कहता है कि नहीं शहबाज शरीफ से मैं मुलाकात नहीं करूँगा मैंने तमाम इख्तियारदर ममलकत डॉक्टर आरफ़ अलवी को दे रखे उनसे बात कर लीजिए अब डॉक्टर आरफ अलवी से इस डार की तीसरी मुलाकात उसमें पैगाम का तबादला भी हुआ और जो मतल मजाक हो गए थे जिसका इंशाफ सबक वज़ीर फवाद चौधरी ने किया था कि इसहाक डार आठ दिन का वक्त ले करके गए हैं नवाज शरीफ से बात करने के लिए तो गोया ये तीसरी मुलाकात नवाज शरीफ के पैगाम के साथ हुई कहते हैं कि नवाज़ शरीफ ने एक अहम पैगाम आसफ़ जरदारी से बात तो हुई यकीन पहले हुई होगी लेकिन सदर ममलिकत को पैगाम पहुँचाया है आसफ़ जरदारी ने कहा है कि ठीक है असम्बलियाँ तहलील की जा सकती हैं लेकिन उसके लिए इमरान खान को कौमी असम्बली में वापस आना पड़ेगा सजितो नवाज़ शरीफ साहब की तरफ से ये पैगाम कौमी असम्बली में वापस आना पड़ेगा और वापस आ कर के हुकूमत और अपोजिशन की बुनियाद पर बैठ के फैसले करने पड़ेंगे तारीख भी तय हो जाएगी और इंतहाबी असलाहत और दीगर मामला भी तय कर लिए जाएंगे अहम डेवलपमेंट है सचिन मित्रों बैक डोर रबतों की अब इमरान खां असम्बली में वापस जाता है नहीं जाता यहाँ दोनों इसम्बलियाँ तोड़ने पर ही जिद रहता है अब ये कोर्ट इमरान के पास है। अब सजनोदी मित्रों बात यहां तक पहुंच गई है कि नवाज शरीफ ने भी वापसी का बैग तैयार कर लिया है पहले तो सिर्फ सुनने में बातें आ रही थी आ रहा है नहीं आ रहा जो आएगा क्या होगा क्या नहीं होगा अब पाकिस्तान के तमाम मुस्लिम लीगी रहनुमाओं ने अपनी हर मशावरती मीटिंग में ये रोना रोया है कि नवाज शरीफ ही वाहद लीडर हैं जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को बचा सकते हैं और आईंदा आने वाले इंतबात में हम कामयाबी हासिल कर सकते हैं वरना टाई टाई फिश समझा जाए इसलिए सज्जनौत मित्रों आपने ये देखा होगा अखबार में चैनल्स में और आजकल जो डेवलपमेंट हो रही है उस हवाले से कि नवाज़ शरीफ के लिए राहमवार की जा रही है सजिनत मित्रों मेरा रेडार ये कहता है कि जो मामला तय हुए थे अला सती इजलासों में जिसकी बुनियाद पर एन आर ओ भी दिया गया बहुत सारे लोगों को और ये भी तय था कि नवाज शरीफ को लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाएगी अब उसका खत्मी मरहला सामने आ गया है और उसकी राह हमवार की है सबक सैनिटर फैसल वावडा के अदालती फैसले ने अब नवाज शरीफ मेरा रिकॉर्ड ये कहता है कि अब नवाज़ शरीफ भी पाकिस्तान आएगा और उनकी अदालतें ही उसकी दाहियात नहली ख़त्म कर देंगी और वो इंतबात में जाएगा ये मेरा रिडॉर कहता इससे पहले सोच मित्रों इसहाक आपको पता नहीं इसहाक के असासे भी जो मुंजमिन थे वो भी बहाल हो गए और लेटेस्ट में आपको एक और बता दूँ कि सलमान शहबाज़ उसका भी आज अदालत में ज़मानत की दरख्वास दायर कर दी गई है और उन्होंने ये मौक़ इख्तियार किया है मैं तुम्हारा तो आश्रा से पाकिस्तान में हूँ ही नहीं मुझे तो नोटस कभी अदालत का कोई मिला ही नहीं तो मैं कैसे पेश होता मुझे तो इश्तारी गलत करार दिया गया मुझे ज़मानत दी जाए मैं पाकिस्तान में आकर के अदालतों के सामने पेश होने को तैयार हूँ यह इस्लामाबाद हाईकोर्ट में आज बेसम्त की जा रही है सज्जनत मित्रो ये हमने दो दिन पहले आपको कहा था कि वो आ रहे हैं और क्लीन चिट लेने आ रहे हैं उसके बाद चले जाएंगे इसी तरह नवाज शरीफ के बारे में भी मैं आपसे मैंने कह दिया कि वो मामला तय है उनको भी तायात नाहली ख़त्म होगी जिस सुप्रीम कोर्ट ने उनको तायात नाहल किया था वही उनकी ताहयात नाहली जो है वो ख़त्म करने जा रही है तो मित्रों को मेरी तो तोहन अदालत मेरे जुमले खुदा न खासा ना हो जाए मैंने इन्फॉर्मेशन आपके पास सामने जो है शेयर की है अब होता क्या है क्या नहीं होता ये मेरे पास इसका ग़ायब का इलम नहीं है लेकिन हालात वाक़ ये बताते हैं अगर शुभ इसहाक डार मियम शबाज शरीफ हमजा सलमान और सारे ये लोगों आसफ़ जरदारी को एन आर दिया जा सकता है फैसल वाफडा का सेम केस उसको भी बिता यात्र न्यायालय तो ख़त्म हो गई तो फिर नवाजशरीफ में क्या कसूर किया है? अगर वाकई गलत उस वक्त फैसला हुआ था तो अब ठीक भी तो हो सकता है अब ये सारे मामला जो चल रहे हैं सजनोत मित्रों इस सारे मामलात में फिर सवाल तो फिर ये उठता है कि क्या नवाज शरीफ अपनी सालगिरह इस साल अपनी सालगिरह पाकिस्तान में मनाएंगे या नहीं कहने वाले तो ये कहते हैं कि उन्होंने कहा है कि मैं जनवरी के महीने में आऊँगा लेकिन सालगिरह तो 25 दिसंबर को होती है आप 25 दिसंबर से पहले आते हैं या बाद में आते हैं लेकिन अदालत में उनकी दरख्वास दो चार रोज़ में ही दायर कर दी जाएगी ये सलमान शबीज़ को शमा सलमान शबाज़ को रिलीफ मिलते ही नवाज शरीफ की दरखास्त दायर होगी और उनको भी रिलीफ मिलेगा और फिर अलेक्शन में अलेक्शन का डंका बजेगा और लेवल प्लेइंग फील्ड अवाम को फैसला करना होगा किस को वोट देते हैं किस को सपोर्ट करते हैं जिसको आवाम सपोर्ट करेगी वो हुकूमत बनाएगा और फिर मैं वही बात करता हूँ जो मैं अक्सर कहता हूँ मुझे तो इंतबात मार्च और मई के दरमियान होते नज़र आ रहे हैं होते हैं या नहीं सचिव मित्रों अपना बहुत ख्याल रखिएगा पाकिस्तान जिंदाबाद